बुलडोजर। ये है बुलडोजर। ये बहुत ताकतवर वाहन होता है। इससे मिट्टी, पत्थर और मलबा हटाया जाता है। इसके आगे एक बड़ा सा ब्लेड होता है जो चीजों को आगे धकेलता है। एक्सकेवेटर। ये है एक्सकेवेटर। इसकी एक लंबी बाँ होती है जो खुदाई करने में मदद करती है। इससे गड्ढे खोदे जाते हैं और भारी सामान उठाया जाता है। बैकहो लोडर। ये है बैकहो लोडर। इसके आगे एक बाल्टी और पीछे खुदाई करने वाली बाँ होती है। ये खुदाई और सामान उठाने दोनों काम करता है। डंप ट्रक। ये है डंप ट्रक। इसमें मिट्टी, रेत और पत्थर लादा जाता है। फिर इसे जहां जरूरत होती है वहां खाली कर दिया जाता है। क्रेन। ये है क्रेन। ये बहुत ऊंचाई तक भारी सामान उठाने का काम करता है। इससे इमारतों की ऊपरी मंजिलों तक सामग्री पहुंचाई जाती है। रोड रोलर। यह है रोड रोलर। इससे सड़क को समतल और मजबूत किया जाता है। इसका भारी रोलर सतह को दबाता है। कंक्रीट मिक्सर ट्रक। यह है कंक्रीट मिक्सर ट्रक। इसमें सीमेंट, रेत और पानी मिलाकर कंक्रीट तैयार किया जाता है जो निर्माण में इस्तेमाल होता है। स्किड स्टीयर लोडर। यह है स्किड स्टीयर लोडर। यह छोटा लेकिन ताकतवर होता है। यह संकरे इलाकों में काम आता है। ग्रेडर। यह है ग्रेडर। इससे जमीन को समतल और सीधा किया जाता है। यह सड़क बनाने से पहले जमीन को ठीक करता है। फोर्कलिफ्ट। यह है फोर्कलिफ्ट। इससे भारी बॉक्स और सामान को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखा जाता है। यह गोदामों में ज्यादा इस्तेमाल होता है। तो बच्चों, ये थे हमारे जरूरी कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स। अब आप बताओ, इनमें से आपका फेवरेट वाहन कौन सा है?